वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम मलकम नदीम है। आज मेरा होम रो का पहला टेस्ट है। होम रो का पहला टेस्ट, ठीक है अरकम, आप बेटा स्टार्ट कर दें लिखना। शाबाश। जी अरकम बेटा, स्कोर है आपका 45। जैसी 45 आपका स्कोर है, तो इस हिसाब से आपको 25 में से 20 नंबर दिए जा रहे हैं। ठीक है, ओके बेटा, थैंक यू।